सो यो व्हाट इज अप गाइस, आज मेरे नए चैनल की पहली वीडियो है मास्क गन बैटल। प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और मैं इसमें गन्स का रिव्यू करूँगा। तो गाइस आज मैं ट्राई करने वाला हूँ इस गेम की सबसे पावरफुल गेम AK5। लेकिन गाइस मैं AK5 को लूँगा कैसे? उसके लिए गाइस ये देखिए, अगर मेरे पास AK47 है, अगर AK5 को लूँगा अनलॉक होगी 31 लेवल। AK5 सबसे ताकतवर गन है पूरी गेम की। तो बस मैं ऐसे तो नहीं ले सकता। स्काईलाइट ये रहा गज जो रंबल जो होते हैं ना, किंग ऑफ द हिल गाइस, समझ जाना। इसमें आपको AK5 मिलेगी। मैं भी खेलता हूँ, आपको दिखाता हूँ गन का रिव्यू भी दे देता हूँ। और हाँ गाइस, जो लोग स्नाइपर में मतलब जो लोग स्नाइपर से खेलते हैं ना, उनको ये ट्राई करना चाहिए क्योंकि ये स्नाइपर से भी तगड़ी चीज़ है। और बस आप स्नाइपर वाले से बचने के लिए हिलते डुलते रहो, बढ़िया ऐसे घूमते रहो गोल गोल, वो मार भी नहीं पाएंगे। और इसका डैमेज बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। और लोड हो जा ओके हेरी AK5 ये देख सकते हो, ये AK5 ही है। जिनको नहीं पता ये AK5 ये बता देता हूँ। और गाइस आगे चल लो, खेलते हैं उससे गेम प्ले। देखा है फुल गेम प्ले। ओके बंदे कहाँ? ओके ओके ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई। ओके गाइस कोई बात नहीं, अभी आके खेलता हूँ, जल्दी खेलता हूँ। ओके गाइस मैं AFK था। ओके शुक्र है कोई मार के नहीं गया। ओके गाइस चलो, कौन है भाई? है कौन सामने? अगर उसको बोल डालूंगी भाई, बंदे इधर जा रहे हैं, बस को मार, वो उधर है। गाइस इसमें क्या हम वॉइस चैट नहीं कर सकते? ऑडियो चैट है या नहीं है मुझे बता देना। गाइस मुझे तो मिली नहीं, मैंने सारी कोशिश कर ली। बस दूर से भी मार सकते हो, एक बार दूर से मार के दिखा देता हूँ आपको। कम है AK5 आपको इसमें मिल सकती है भाई। कूदने का ऑप्शन बचा। जैसे आप मतलब एनिमी के अगर क्लोज होने तो ये तो गन भाई, इसको कोई रिकॉर्ड ही नहीं है इसका कोई। हेडशॉट पे हेडशॉट मारोगे नहीं तो गैस मैं क्या ही कहूँ इस गन के बारे में। इतनी ओवर पावर्ड गन है ना, अगर किसी बंदे का नहीं हम जीतने दे रही हैं। देखो वैसे कितनी तगड़ी हो, क्या ही कहना है। वैसे यहाँ पे बस कौन है? गाइस मेगा किल पे मेगा किल नहीं चलता। गाइस आप देख सकते हो, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चुप के मार रहा है, इसके पास भी AK5 है डिफॉल्ट वाली। अपग्रेड की तक है ये नहीं पता, वहाँ पे देख। गैस मेरी प्रोनेस भी देख ही लेना इसी बहाने। एक सेकंड, हाउ इज दिस पॉसिबल? जल्दी जल्दी जल्दी, नल्ला है नल्ला काम। वैसे यहाँ पे एक बंदा है, मैं जाता हूँ उसकी जगह पे। कहाँ है? लैग होने लग जाता है थोड़ा, कोई बात नहीं, सही सकते हैं। मेरी
भाई हिम्मत है तो तुम मुझे छू के दिखा दो बस। जीत गए। सीपी का मैंने 313 किल है, सीधे भी नहीं हटते। ओके गाइस, यही था बस रिव्यू। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना, नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना प्लीज़ गाइस, प्लीज़। तब तक के लिए बाय बाय, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में।